अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल माय लाइफ एज अ हाउसवाइफ। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ आपकी दुआओं से। ये जी सुबह का टाइम है, नमाज़ पढ़ के कुरान पाक पढ़ के मैं फ़ारुग हो गई थी, तो मैं बैठ के क्रोशिया कर रही हूँ क्योंकि आजकल जो है ना विंटर वेकेशंस चल रही हैं। बच्चे जो हैं लेट उठते हैं, इसलिए सारे काम जो है ना लेट होते हैं। लेकिन मैं जो हूँ, मेरी आँख खुल जाती है टाइम पे ही, और फिर मुझसे बिस्तर पे जो है ना ज़्यादा देर लेटा नहीं जाता। फिर मैं ना कोई काम जो है ना वो शुरू कर लेती हूँ। तो सुबह के वक्त चूँकि ठंड होती है ज़्यादा, इसलिए जो है क्लीनिंग का काम तो मैं नहीं करती। इस तरह का कोई काम जो है ना वो मैं कर लेती हूँ क्योंकि मैं रेगुलर कोई ना कोई मेरी जो है ना एक्टिविटी चल रही होती है, या स्टिचिंग की या जो है क्रोशिया की। तो इस वक्त जो है ना मैं अपनी बेटी का स्वेटर जो है ना वो बना रही हूँ। तो ये उसके बाजू रह गए हैं बनाने वाले, इस वक्त मैं बाजू बना रही हूँ। बाकी जो है ना पूरा स्वेटर जो है उसका बैक और फ्रंट दोनों वो कंप्लीट हो चुके हैं, सिर्फ बाजू रह गए हैं और मैं इसको ये कंप्लीट कर रही हूँ। और मेरी कोशिश है कि मैं इसको जल्दी से कंप्लीट कर दूँ क्योंकि उसकी बर्थडे आने वाली है और मेरा इरादा है कि उसकी बर्थडे पे उसको मैं ये गिफ्ट दे दूँ। ये जी अब बच्चे चूँकि वो उठ गए थे, तो अब जो है नाश्ते का प्रोग्राम चल रहा है। तो एक तवे पे मैं पराठे बना रही हूँ और दूसरे पे मैंने फ्राइंग पैन रखा हुआ है, उसमें मैं मिक्स वेजिटेबल का जो है ना ऑमलेट वो तैयार कर रही हूँ। और इस तरह स्टीम में रखने से जो है ना ऑमलेट जल्दी तैयार हो जाता है और अच्छा तैयार हो जाता है। तो सुबह के वक्त इस वक्त गैस आ रही थी, आजकल गैस का भी इशू चल रहा है, तो शुक्र है आ रही थी। तो मैंने कहा झटपट जो है ना इनके लिए गर्मा गर्म नाश्ता बना लें, क्योंकि सर्दियों में जो है ना नाश्ता गर्मा गर्म ही हो तो अच्छा लगता है। मैं अगर चाहूँ तो पहले भी बना के रख सकती हूँ, लेकिन मेरी कोशिश यही होती है कि सारे उठ जाएँ तो मैं उनको जो है ना उसी वक्त नाश्ता बना के दूँ। तो ये देखें जी कितने मज़ेदार क्रिस्पी पराठे जो हैं वो बन रहे हैं और उधर टेस्टी ऑमलेट भी तैयार हो रहा है। विंटर में कुकिंग करना भी अच्छा लगता है। एक तो ये है कि किचन गर्म हो जाता है, तो आप जो है ना मज़े से वहाँ पे ना कुकिंग कर लेते हैं। हमारे कमरों में गैस वगैरह तो होती नहीं है, हीटर वगैरह चलते नहीं, वहाँ तो ठंड होती है। और विंटर की चीज़ें भी ऐसी होती हैं कि बड़ी मज़े की होती हैं। आजकल जो है बच्चे बड़े शौक से जो खाते हैं, ख़ासतौर पर सूप पीते हैं। तो मेरा भी बड़ा दिल करता है कोई ना कोई जो है ना इनके लिए चीज़ बना के ना तो रखूँ। तो कुकिंग जो है ना वो आसान हो जाती है विंटर में, इसमें कोई परेशानी नहीं होती। हम मज़े मज़े के खाने भी बना लेते हैं और हमारा टाइम अच्छा गुजर जाता है। गर्मी में तो किचन में जाने को दिल नहीं करता, होल पड़ते हैं जब हमें रोटियां बनानी पड़े ख़ास तौर पे। लेकिन विंटर जो है ना उसमें यह है कि हम वो भी इंजॉय करते हैं। बस थोड़ा गैस का इशू होता है, लेकिन उसके लिए भी हमने सिलेंडर रखा हुआ है। जब कोई मसला हो जाए तो फिर गैस चली जाए तो फिर उस पर जो है ना वो बना देते हैं। और डेली बेस पे कोई ना कोई जो है ना चीज़ मैं बच्चों के लिए तैयार करती हूँ, क्योंकि आजकल वैसे भी छुट्टियाँ हैं और विंटर में जो है ना खाना पीना भी अच्छा लगता है, दिल करता है। क्रेविंग्स ये होती है कि कोई ना कोई जो है ना हम चीज़ खाएं, क्योंकि जब हमें ठंड लगती है तो हमारी एनर्जी वेस्ट होती है, तो फिर ये है कि हमें भूख लग जाती है जल्दी। तो वक्फे वक्फे से जो है ना हम कुछ ना कुछ जो है ना वो बच्चों भी घर होते हैं और उनका दिल करता है कि हम कोई ना कोई चीज़ इंजॉय करें। और ये देखें जी कितना शानदार जो है ना ऑमलेट तैयार हुआ है। फ्राइंग पैन में तो पूरा साबित था, लेकिन उसको निकालते हुए ना वो टूट गया था। और पराठे भी देखे कैसे ज़बरदस्त तैयार हो रहे हैं। जैसे कि मैंने बताया कि बच्चे जो उनके घर में होते हैं तो कोई ना कोई चीज़ बनाती हूँ। तो आज उनके लिए ना मैं नाश्ते में मैंने ये जो है ना सेब पड़े हुए थे, उनके साथ मैंने ना मज़ेदार जो है ना एप्पल रिंग्स तैयार किए थे। ये बहुत आसान रेसिपी है। मैदा, अंडा, दूध और चीनी को मिक्स करके तो उसमें ना एप्पल्स के रिंग्स काट के तो उनको डिप करके ना तो बस फ्राई कर लेना है, और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी और यमी तैयार होते हैं। ये ज़रूर तैयार कीजिएगा। इंशाल्लाह ताला मैं इसकी रेसिपी भी कंप्लीट बताऊंगी ताकि आपको पता चल जाए कि कैसे बनते हैं। वैसे तो मैंने आपको बता दिया कि इस तरह तैयार होते हैं। तो ये मेरी बेटी है, ये नाश्ता कर रही है, मैं और उसके साथ मैंने भी नाश्ता करना है। इसने जाना है आज वापस, तो इसलिए जो है ना मैंने स्पेशल नाश्ता तैयार किया था। और हम इधर जो है ना दोनों माँ बेटी बैठ के अब नाश्ता एंजॉय करेंगे। बाकी सारे बच्चे उनके लिए ये दूसरा ऑमलेट बना दिया है, वो खाएंगे, और ये मेरा और इसका है। इसके बाद हमने इसको छोड़ने भी जाना है आज यूनिवर्सिटी के लिए। यूनिवर्सिटी में रहते हुए बच्चे जो है ना मेरे हाथ का खाना बहुत मिस करते हैं। उधर भी जब ये मेरी बेटी होती है ना तो मुझे यही कहती है, मामा जब मैं घर आऊँगी तो आपने मेरे लिए ये बनाना है, ख़ास तौर पे पास्ता। दोनों बच्चियां जो है ना वो बहुत मिस करती हैं कि मामा जो है ना हमारे जब हम घर आए तो हमारे लिए ये ना खाना बनाना। इसलिए मेरी कोशिश होती है कि जब ये आई हो तो मैं ना कोई इनके लिए ना इनकी पसंद की चीज़ जो है ना तैयार कर दूँ।
ले जी, उसने तो नाश्ता कर लिया है। अब दूसरी बेटी आ गई है, वो नाश्ता करी। और ये जो है ना एप्पल रिंग्स, अब मैं इनको एंजॉय कर रही हूँ। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी तैयार होते हैं और बहुत मज़े के, और नाश्ते में ख़ास तौर पे ना बहुत मज़ा आता है। समर में भी हम इनको बना सकते हैं, साथ में आइसक्रीम हो तो एक जो है ना नया ट्विस्ट भी आ जाता है इसमें, और ज़्यादा जो है ना वो टेस्टी लगते हैं। मेहमानों को सर्व भी किए जा सकते हैं एज अ स्वीट डिश। ले जी, अब हम आ गए थे डेवो पे, जहाँ पे बेटी ने टिकट ले ली थी जाने के लिए। और ये वापसी पे जो है ना हमने लिए थे करेले। आसफ़ ने खाने थे दाल करेले, तो ये मैं इधर एक सब्ज़ी वाली शॉप थी, स्टोर था, वहाँ से मैंने करेले ले लिए। आसफ़ को कुछ बैंक में काम था, वो वहाँ पे चले गए थे, तो मुझे पैसे दे गए थे, तो मैं जाके स्टोर से करेले ले आई थी। और ये वाउचर है, ये भी मैंने जमा कराना है अपनी बेटी राबिया का। तो ले जी, अब मैं घर आ गई हूँ और ये जो है ना दाल करेले मैं तैयार करने लगी हूँ। ये जो है ना क्विक रेसिपी है दाल करेले तैयार करने की, कि पहले जो दाल है ना उसको रख दें नमक डाल के ऊपर उबलने के लिए। तो जितनी देर में वो उबलेगी मैं उतनी देर में जो है ना वो करेले जो है उनको काट के नमक लगा के रख दूँगी। पहले जो है ना मैं दाल करेले जो बनाती हूँ उसमें मैं उसको दाल को उबालती नहीं हूँ, लेकिन आज चूँकि टाइम कम था इसलिए मैंने इस तरीके से इसको बनाना शुरू कर दिया। यार सुबह लहसुन वाला आया था, तो उससे ये जो है ना देसी लहसुन भी ले लिया था 1 किलो मैंने। और ये जो कपड़े हैं जी, इनको मैं करने लगी हूँ श्रिंक। ये डॉट्स वाला जो है ये मेरी बेटी राबिया का है, उसकी फ़्रॉक है। दूसरा जो है ना ये फिरोज़ी, ये मेरा है, इनर है। एक मेरा गाउन है, मैंने लिया था और उसके साथ ये इनर है। तो अब मैं ना इनको श्रिंक करने लगी हूँ ताकि जो है ना फिर इसकी स्टिचिंग हो सके। लास्ट ईयर मैंने जो है ना आइडिया से लिया था, एक गाउन लिया था कढ़ाई वाला बहुत प्यारा, तो उसके साथ जो है ना मैंने इनर लेना था। इधर गुजरांवाला में मैंने सारी मार्केट में ना चेक किया, लेकिन मुझे जो है ना वो कलर नहीं मिल सका। जो ब्रांड्स के कपड़े होते हैं इनका ये बड़ा मसला होता है कि इनके साथ मैचिंग जो है ना बड़ी मुश्किल हो जाती है। फिर मैंने ये गुजरात भेजा, वहाँ से भाभी ने फिर ये लेके भेजा। थोड़ा सा फ़र्क तो है लेकिन चल जाएगा। ये देखें जी, इधर जो है मैं आसफ़ के लिए फ्रूट चाट तैयार कर रही हूँ। खाने में चूँकि अभी टाइम था इसलिए उनको भूख लग रही थी, तो मैंने कहा चलें इनको ना फ्रूट चाट तैयार करके दे देती हूँ। ये भी आसफ़ को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। अनार डाले हैं मैंने, एप्पल और बनाना डाले हैं, और ये मेरे पास ऑरेंज भी थे तो ये भी मैंने इसमें डाल दिए। और मैं इस तरह से डाल रही थी तो आसफ़ कह रहे थे कि तुम कितने आराम आराम से ना काम करती हो। उन्होंने ना फिर साथ मेरे लग के ना खुद ही जो है ना उनको काट के ना तो बीच में साथ डालना शुरू कर दिया। ये देखें, वो इस तरह छुरी से काट के उसके पीसीस करके ना डाल रहे हैं। मैं एक एक काश लेके उसको तोड़ के कर रही थी, तो उन्होंने जो है ना सारा ही पकड़ के ना उसको काट के तो इस तरह से डाल दिया। बहरहाल इस तरह जो है ना हमारी फ्रूट चाट जो है ना वो तैयार हो गई। अहमद को कह रहा था मैंने ऑरेंज जूस निकालना है, ये मौसमियाँ इधर पड़ी हुई हैं और ये जी ऑरेंज जूस निकाल रहा है मौसमी का। यार इधर एक निकाल के दिखाओ ना कैसे निकाला है। मैंने कहा एक और ऑरेंज लो ना, उससे निकाल के दिखाओ ज़रा। ये जो मशीन है यार मेरे बड़े भाई हैं आसिफ, उन्होंने ला के ये दी थी। ये देखें, तो ये देखें कितना ज़बरदस्त जूस जो है ना ये निकलता है इससे। इसके अंदर भी ना एक ये इसमें सारा जो है ना ये भी निकल नहीं रहा मुझसे। ये इधर से दिखाओ, ये भी आपके सामने जो है ना यान अहमद एक ऑरेंज का जूस जो है ना निकाल के तो दिखाएगा। ये देखें इसने सारा ये निकाला है इधर। यार कितने लिए थे ऑरेंज? 5। ये 5 ऑरेंज का जूस है। असल में ये बहुत ज़्यादा जूसी भी नहीं थे ना। पीछे से आवाज़ें आ रही हैं मेरे बच्चों के पढ़ने की, लास्ट पेपर है उनका ज़ोरों शोर से तैयारी हो रही है। ये लाहौर से लेके आए थे ये हैंड मशीन जो है, एक अपने लिए लेके आए थे, एक मेरे लिए। तो मेरी बेटी जो राबिया है वो भी इसको जो है ना काफ़ी यूज़ करती है, वही बल्कि यूज़ करती है। आ जाए यान अहमद का भी दिल कर रहा है कि मैं खुद से ना जूस निकालूं। ये देखें जी, ये इसमें ये है इसका हिस्सा, इसमें ये डालेगा और ये इसके अंदर ही जो है ना वो जूस निकल आता है। पूरी ताकत से, पूरे ज़ोर से 2-3 दफ़ा प्रेस करें। ये देखें, ये इसका जो पल्प है ना निकल आया, वो नीचे जो है ना जूस इकट्ठा हो जाएगा। ये देखें इस तरह से, इसके अंदर होल्स बने हुए हैं ना, तो उधर से स्ट्रेन होके ना तो नीचे चला जाता है। ये देखें,
ये इस तरह से, वो देखें नीचे जूस आ गया। चले जी, आपका तो गिलास हो गया पूरा, एंजॉय करें। ये जी पूरा गिलास, ध्यान से गिलास नीचे ना गिर जाए। ये सारा वेस्ट जो है ना इसको शॉपर में डाल देना, ठीक है। ले जी, ये मगरिब का टाइम हो गया, अजानें हो रही हैं और मैं छत पे जा रही हूँ। आज मैंने गैलरी की भी क्लीनिंग की थी, इसको भी साफ़ किया था और छत को भी पहले धोया था। तो ये जो मैंने कपड़े शेयर करके डाले हुए थे वो मैं लेने जा रही हूँ। ये देखिए सारा छत जो है ना वो आज मैंने धोया था, साफ़ सुथरा हो गया था। और ये देखिए यहाँ पे एक बेल है, पता नहीं इसका क्या नाम है, चमेली है क्या है। बहरहाल इस पे ना आजकल ये काफ़ी फूल जो है ना सफ़ेद रंग के लग रहे हैं। नीचे से ये पर्पल शेड में होते हैं और ऊपर से जो ना वाइट होते हैं। तो ये देखिए मगरिब का टाइम है, अज़ानें हो रही हैं और ये मैं लेने आई हूँ। सूखे हैं ये मेरे कपड़े, तो इनको मैं फोल्ड करके तो नीचे ले जाऊँगी। इस वक्त जो है ना मौसम अभी खुला खुला सा है, बड़ा अच्छा है। इसके बाद जो है ना ये मौसम बहुत जो है ना सर्द हो गया था। ये व्लॉग तब का है जब अभी जो है ना धुंधें पड़नी शुरू हुई थी, तो बड़ा अच्छा मौसम था। अब तो इतनी ज़्यादा धुंधें पड़ रही हैं कि मत पूछें। और ये देखिए जी मैंने इनको तय लगा लिया है। अब चलते हैं हम नीचे। और ये देखिए जी ये गुले दाऊदी का फूल जो है ना वो खिल रहे हैं। ये मेरे अब्बू के हाथ का लगाया हुआ पौधा है, विंटर प्लांट है और इस पे बहुत ज़्यादा कलियां बनी हुई थी। अब ये जो है ना खिल रहे हैं और ये काफ़ी दिनों तक जो है ना ये पौधा रहता है। दाल करेले भी तैयार हो गए हैं। आज इसकी जो रेसिपी है वो मैंने डिफरेंट तरीके से बनाई थी, दाल को उबाल के। तो ये बड़े अच्छे जो है ना तैयार हुए थे और बहुत ही ज़्यादा मज़े के ये तैयार हुए हैं। मुझे दाल करेले बहुत पसंद हैं। और ये मेरा बेटा सारा में जो है ना उसको ठंड लगी हुई थी, खांसी कर रहा है बहुत ज़्यादा, तो उसके लिए मैंने ये कहवा बनाया है। इसकी जो है ना वीडियो लास्ट में जो है ना वो मैं आपको दिखाऊंगी कि ये कहवा कैसे बनाते हैं, इसलिए व्लॉग को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और ये चूँकि मैंने पहले का तैयार करके रखा हुआ था, इसलिए अब मैं इसको गर्म करके तो दे रही हूँ। तो वैसे तो हम इसके साथ जो है मेडिसिन भी इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन ये जो होती है ना साथ में होम रेमेडीज़ ये भी बड़ी अच्छी होती हैं। और ये जब ठंड लग जाए, खांसी हो जाए, तो उसके लिए ये कहवा बेहतरीन है। और ये देखें ये मेडिसिन भी हम लेके आए हैं, साथ वो भी दे रहे हैं, साथ उसके जो है ना पानी की बजाय जो है ना उसको कहवा दे रहे हैं। तो जी अब आसफ के खाने का टाइम हो गया है, उनके लिए मैंने खाना जो है टेबल पे लगा दिया है और उनका इंतज़ार कर रही हूँ। बच्चे पास बैठे हुए हैं और ये देखें अफनान अहमद जो है ना ये तमाशे कर रहा है। ये मेरा बहुत शरारती बच्चा है। और ये देखें जी ये है सूट है, ट्रैक सूट है, ये विंटर का जो है ना ट्राउज़र और हुडी है। ये आसफ आज सियालकोट गए हुए थे, तो वहाँ से वो अयान अहमद के लिए वो लेके आए थे। तो साथ उनके काशिफ भाई भी थे, फिर उन्होंने जो है ना ये ले दिया अयान को कि मेरी तरफ से ना ये उसको ना आप दे दीजिएगा। चाचू काशिफ जो है ना वो बच्चों से बड़ा प्यार करते हैं। मैंने आपको पहले भी बताया है, हमारे घर में जो आए थे वो सबसे छोटे भाई हैं आसफ के, बहुत ज़्यादा बच्चों से प्यार करते हैं। तो ये अयान अहमद को उन्होंने ना गिफ्ट भेजा है मेरी तरफ से। तो ये आजकल अयान अहमद जो है ना ये पहन रहा है, उसको बहुत पसंद आया है और विंटर के हिसाब से बड़ा अच्छा स्टफ़ है, लाइट वेट है और बहुत ही कंफर्टेबल है। तो लीजिए जी ये आपको रेमेडी बताते हैं। ये उबलते हुए पानी में 6 जो है ना मुनक्के, 6 लौंग और 2 दालचीनी के टुकड़े डाल के आपने इसको कवर कर देना है और फिर चूल्हा बंद कर देना है। 5-7 मिनट इसको दम पे लगे रहने देना है और उसके बाद आपने इसमें शहद या गुड़ डाल के देना है। तो ये बेहतरीन रेमेडी है खांसी के लिए और ठंड के लिए। तो ये था मेरा आज का व्लॉग, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। इसी के साथ मैं इजाज़त चाहूँगी, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।